सुनिए ना, हाँ, मैं भी इस बार छठ मैया का व्रत रहूंगी। तुमसे ना हो पाएगा ये व्रत, क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि तुम शहर की हो और इसमें 3 दिन तक भूखे प्यासे रहना पड़ता है। वैसे भी मैं 2 दिन तक ये व्रत रह चुकी हूँ। आज बचा आखिरी दिन और माता रानी से मैंने मन्नत ली थी कि हम दोनों की शादी हो जाएगी तो मैं ये व्रत रहूंगी। और माता रानी ने हम दोनों की मनोकामनाएं पूरी कर दी हैं। और 3 दिन तक क्या, जब तक मेरी सांस में सांस है, मैं आपके लिए आजीवन व्रत रह सकती हूँ। जय छठी मैया। तो चले? चलो। चलो। जय छठी मैया। चलो। कमेंट करे जय छठी मैया।